हमारी शख्सियात है। भुट्टो साहब अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं? अच्छा, मेरे पास एक खबर है, मैंने अभी तक किसी को बताई नहीं है, लेकिन मैंने सुना है, पता नहीं कंफर्म है कि नहीं। क्या कोई ऐसी सूरत हाल है, सुना है कोटरी और हैदराबाद खतरे में आने वाले हैं? जफर भाई, सिंध पूरी खतरे की लपेट में है। जो पानी ऊपर से आ रहा है, आने वाले दिनों में पानी कोई इतना ज़्यादा आने वाला है, 10 गुना, जिससे 7 लाख से ऊपर पानी आ रहा है। और हमारे बैराजों के अंदर 3 से 4 लाख की गुंजाइश है और 5.5 लाख तक पानी की इस वक्त मौजूद है। आने वाले वक्त के दोस्तों बता रहे हैं कि जी कोटरी और हैदराबाद को सक्खर के बीच में सारे इलाकों को खतरा है और खुदा न करे कोटरी से लेकर बहुत सारे शहर पानी के लपेट में आएंगे। अब तक जो सिंध के अंदर मुसीबत आप देख रहे हैं, जो बरसात और सैलाबों से मुतासर हुए, तो आगे जो सैलाब आ रहा है, इससे 100 गुना ज्यादा मुसीबतें आने वाली है। जो आने वाले वक्त में हमें उसके लिए भी सोचना आपके रास्ते ऊपर सेक्रेटरी